बर्फ से ढके पहाड़ों के पास एक किसान रहता था। एक दिन उसने खेत में एक अजीब सफेद तोता देखा जिसकी पंखों से ठंडी बर्फ झर रही थी। किसान ने उसे पकड़ा, लेकिन तोता बोला, मुझे आज़ाद कर दो, मैं तुम्हारा दोस्त बन जाऊंगा। किसान चौंक गया, पर उसने तोते को छोड़ दिया। अगले दिन किसान के खेत में बर्फ की चमक से फसल हरी भरी हो गई। वो तोता रोज आता और किसान से बातें करता। एक दिन कुछ लोग उस तोते को पकड़ने आए, पर तोते ने बर्फ का तूफान खड़ा कर दिया और किसान को बचा लिया। तब किसान समझ गया, सच्ची दोस्ती ताकत से बड़ी होती है। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना।